अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, ये होंडा विजल 2016 मॉडल है। 1,22,000 18 किलोमीटर चल चुकी है। ओनर ने जो है ना ही इसका ब्रेक फ्लूइड चेंज किया है और ना ही इसका गियर ऑयल चेंज किया है। अभी ब्रेक फ्लूइड वाली जो बॉटल है ना वो मैं आपको दिखाता हूँ। एक्चुएटर में जो है ना बिल्कुल भी इसका जो है फ्लूइड नहीं है, ऑयल नहीं है। ये देख रहे हो, ये जो पहली बोतल है ना इसमें बिल्कुल ऑयल नहीं है, ये आप देख सकते हो। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि 30, 35, 40 हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद ना होंडा विजल का आप ब्रेक फ्लूइड भी चेंज करें और गियर ऑयल भी चेंज करें, ताकि आप जो है ना बहुत ज़्यादा नुकसान से बचें। ओके फ्रेंड्स।